All right. Good morning. Welcome back to another lecture of excretion and osmoregulation. In the last class, we spoke about two important concepts, that is tubular secretion and selective reabsorption. Right? We spoke about how are things reabsorbed in your blood capillaries from the renal lumen. Right? Tubule ke lumen se components reabsorb ho rahe hain into the bloodstream again. Which components are reabsorbed? All those vital components. Ye vital components ki reabsorption ability jo hai, that is based on the threshold value. Right? Glucose is 100% absorbed. Right? Approximately 99% of the salts are also absorbed into your bloodstream. Specifically, when I say salt, I am intending to tell you sodium. Right? Now, in tubular secretion, we spoke about some components, some harmful, some toxic components which skip the filtration system are re-secreted back into the renal lumen. Correct, beta? So, humne kal tubular secretion, tubular reabsorption ke baare mein padha tha. Aur today, what are we talking about? We'll be talking about certain hormones. Right? Hormones responsible or hormones facilitating tubular reabsorption and tubular secretion. Right? Now, when we spoke about tubular reabsorption, first thing which we spoke was water, reabsorption of water. Second thing which we spoke was reabsorption of sodium. Predominantly, sodium is reabsorbed because sodium is extremely important for your body, normal pulse transmission. Agar serum level of sodium kam ho jata hai, toh the person becomes unconscious. Right? The person is not able to identify people, the person starts forgetting, and he becomes unconscious. Right? So sodium is also extremely important. Jaise water important hai, sodium bhi important. Similarly, an important element hai, that is calcium, which is extremely important. Because calcium, agar reabsorb efficiently nahi hoga, then your bone formation will be greatly affected. Right? And what we do not want in the ECF, extracellular fluid, what we do not want in the ECF is K+, because K+ ka concentration kahan pe zyada hota hai beta? ICF mein K+ zyada hota hai aur Na+ ECF mein zyada hota hai. Right? So all of these factors which we spoke about in tubular secretion and tubular reabsorption, these processes are facilitated, are controlled, or are easily controlled by certain hormones. Right? So ye chart aapko literally by heart karna hai. You don't have to by heart that. I will make sure that it gets registered in your brain absolutely. Right? So, 4-5 hormones hai. Ye hormones agar aapne padh liya, to iske aage ka section of the chapter will be comparatively easy. Right? I told you only this is the section, ye hormone aur iske aage wala jo section hai, that is a little complicated in this particular chapter. Otherwise, the chapter is very, very, very easy. Right, beta? So, ye hormone aapko yaad karna hai. Aur yaad karna matlab, main aapko yaad karwa lunga. Don't worry about that. Is that right? Okay, let's take up the first hormone of tubular reabsorption, tubular secretion. Let's take up the first hormone. Likha hai humne hormone, stimulus, mechanism of action, site of action and effect. Isko yaad kaise karna hai, woh bhi hum baat karenge. Theek hai? So the first hormone which I talk about is ADH. ADH refers to ADH ka full form, anti-diuretic hormone. Anti-diuretic hormone. It is also called as vasopressin. Anti-diuretic hormone also called as vasopressin. Right? Now anti comes up against diuretic. Diuresis. Di ka matlab twice. Uretic ka matlab uresis. Uresis refers to urination. Right? So diuresis ka matlab jo normal output hai, urine output hai, usse zyada urine output ho rahi hai. Right? So for example, if your body's water intake is comparatively less, agar aapne pani kam piya hai, to automatically can I say this ki aapke body ka salt level increase ho gaya. Right? Ab mere paas do option hai. Ab salt level agar increase ho gaya, to either what I can do is I can dilute this salt level by consuming water. Right? Chalo, consume water apne nahi kiya for that particular matter. Humko pani ki availability hi nahi thi.
right? So in that particular case, this high salt content will cause metabolic problems in your body, like it can cause high blood pressure, etc., etc. So ये high salt content को हमको कम करना है. अब ये high salt content को कम कैसे कर सकते हैं? पानी तो save करना है हम लोगों को. पानी तो waste नहीं कर सकते. ज़्यादा urine नहीं मिल सकते. राइट right? तो मैं योर किडनी क्या करता है, योर किडनी डिक्रीजेस द अमाउंट ऑफ फ्लूइड इन द यूरिन एंड इंक्रीजेस द अमाउंट ऑफ सॉल्ट्स इन द यूरिन. सो आप जब आपका वाटर इनटेक कम है तो आपकी यूरिन आउटपुट कम होगी, बट द क्वालिटी ऑफ द यूरिन, यूरिन आउटपुट कम होगी बेटा मतलब क्वांटिटी ऑफ द यूरिन कम होगी, बट क्वालिटी ऑफ द यूरिन कैसे होगी, इट विल बी हाइपर और इट विल बी हाइपरटॉनिक, राइट, और इट विल बी एक्सट्रीमली कॉन्सेंट्रेटेड, राइट, डार्क कलर की यूरिन होती है. वही केस अगर आप, अगर आपका वाटर रिटेंशन, वाटर कंजम्पशन बहुत ज्यादा है तो आपकी यूरिन डाइल्यूटेड होगी. सो ऑल ऑफ दिस कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द यूरिन, डाइल्यूशन ऑफ द यूरिन, कब कॉन्सेंट्रेशन होगा, कैसे बॉडी वाटर रिटेंशन करता है, ऑल ऑफ दैट वी विल बी टॉकिंग अबाउट इन द नेक्स्ट सेगमेंट ऑफ द चैप्टर, राइट. सो एंटी डायूरेटिक हॉर्मोन क्या करेगा, डायूरेसिस को कम करेगा, डायूरेसिस को कम करेगा, राइट. सो डायूरेसिस मतलब एक्सेसिव यूरिनेशन को कम करेगा, इज दैट राइट. सो आपको कैसे कम करेगा, बाय सेविंग वाटर, राइट, बाय रीअब्सॉर्बिंग वाटर फ्रॉम द मेडुलर, फ्रॉम द रीनल इंटर रीनल टिब्यूल, फ्रॉम द रीनल टिब्यूल एंड स्पेसिफिकली इट एक्ट्स ऑन डीसीटी, फ्रॉम द डीसीटी टू अब्सॉर्ब वाटर, इज दैट वेरी क्लियर. सो कंडीशनड रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर, मैंने आपको एक चीज बताया था कि डीसीपी में क्या होता है, कंडीशन रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर, इज दैट वेरी क्लियर. तो कंडीशन क्या है यहाँ पे डीसीपी के लिए, एडीएच. इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, वी टॉक अबाउट दैट इन अ स्टेपवाइज मैनर. सो पहला हार्मोन क्या था बेटा, एडीएच एंटी डायरेटिक हार्मोन, एंड दूसरा उसका दूसरा नाम क्या, वैसोप्रेसिन, वैसो वेसल, प्रेसिन प्रेस करना, वेसल्स को अगर आपने प्रेस कर दिया, वेसल्स को प्रेस कर दिया मतलब वेसल्स कंस्ट्रिक्ट हो गए, वेसल्स को अगर आपने प्रेस कर दिया तो क्या हो जाएगा, ब्लड प्रेशर इंक्रीज करेगा. सो यहाँ पे मेरे दो इफेक्ट मेरे को मिल गए, पहला इफेक्ट क्या है, इंक्रीजेस दी ब्लड प्रेशर, दूसरा इफेक्ट क्या है, इंक्रीजेस दी रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर, ठीक है. चलो ये हार्मोन के बारे में डिटेल में हम लास्ट चैप्टर में बात करेंगे, वी विल बी डिस्कसिंग द एंटायर कहां से प्रोड्यूस हो रहा है, बट फॉर नाउ यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दैट एडीएच, एडीएच इज प्रोड्यूस्ड बाय हाइपोथैलेमस, टेक्निकली प्रोड्यूस्ड बाय हाइपोथैलेमस एंड रिलीज्ड फ्रॉम द पोस्टीरियर पिट्यूटरी. सो कौन से सेल्स, एग्जाम में क्वेश्चन आया कि कौन से सेल्स एडीएच बनाते हैं, पिट्यूटरी के सेल्स या हाइपोथैलेमिक सेल्स, इट इज हाइपोथैलेमस, is that right? So hypothalamus has osmoreceptors. Hypothalamus has osmoreceptors, right? अब ये अगर तुम्हारे body की water content कम हो गई है, salt content ज़्यादा हो गई है, तो can I say this? Your osmolarity of the blood has increased, right? And when your osmolarity of the blood increases, these osmoreceptors are stimulated. These osmoreceptors which are lying on the hypothalamus, they will get stimulated and hypothalamus will release antidiuretic hormone. ठीक है, अब antidiuretic hormone के लिए stimulus क्या है, अभी हमने बात किया, what is the stimulus? It is increased osmolarity. ठीक है बेटा, what is the mechanism of action? We'll talk about that. ये पहला ये हो गया, stimulus क्या है, increased osmolarity. अल्टीमेटली मेरे को सॉल्ट बाहर फेंकना, वाटर को सेव करो, सॉल्ट को बाहर फेंको, राइट. सो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, ऑस्मोलारिटी डिक्रीज हो जाएगी, और जैसे ऑस्मोलारिटी डिक्रीज हो गई, इसको नेगेटिव फीडबैक ऑन द सीक्रेशन ऑफ एडीएच इज लिमिटेड. कूल, नाउ टॉकिंग अबाउट द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, हाउ डज दिस हार्मोन एक्ट. ठीक है, ये जो हार्मोन है, इट इंक्रीजेस the synthesis of, increases the synthesis of a water transport channel protein called aquaporin 2. ठीक है, अब देखो ये है, that this is a peptide hormone. This peptide hormone binds on the receptors,
ठीक है, एक्सटर्नल रिसेप्टर्स ऑफ दी सेल्स ऑफ दी डीसीटी। तो अभी वही बात कर रहे हैं हमको, साइट ऑफ एक्शन क्या है, इट एक्ट्स प्रीडोमिनेंटली ऑन दी सेल्स ऑफ डीसीटी। जैसे ये हार्मोन सेल्स ऑफ दी डीसीटी के रिसेप्टर्स पे बाइंड करेगा, व्हाट विल हैपन, इंटरनली दी सेल्स ऑफ दी डीसीटी विल बी स्टिम्यूलेटेड एंड प्रोडक्शन ऑफ दीस प्रोटीन कॉल्ड एज एक्वाकोरिन 2 विल बी इंक्रीज्ड, राइट। अब ये एक्वाकोरिन 2 क्या होगा, दिस एक्वाकोरिन 2 विल बी रिलीज्ड, दे विल बी एक्सप्रेस्ड ऑन दी सेल सरफेस, दे विल बी एक्सप्रेस्ड ऑन दी सेल मेम्ब्रेन सरफेस वाया एक्सोसाइटोसिस, ठीक है। तो ADH करता क्या है, एक्सोसाइटोसिस करवाता है वो एक्वाकोरिन 2, ठीक। अब एक्वाकोरिन 2 जैसे ही आ गया तो क्या बोल सकता हूं, ये वाटर चैनल है, तो इमीडिएटली क्या होगा, फ्रॉम दी रीनल ल्यूमेन, फ्रॉम दी ट्यूब्यूलर ल्यूमेन, वाटर विल बी अब्सॉर्ब थ्रू एक्वाकोरिन 2, वाटर विल बी अब्सॉर्ब इन टू दी कैपिलरीज ऑफ दी ब्लड, वेरी क्लियर। सो इंक्रीज वैस्कुलैरिटी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, ये थोड़ा सा नया है, आप कोई बुक में नहीं मिलेगा दिस इंफॉर्मेशन, ठीक है, बट ये अगेन इट इज एन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, बट कॉन्सेप्ट के लिए आपको समझना पड़ेगा, ठीक है बेटा। सो इंक्रीजेस द सिंथेसिस ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट चैनल प्रोटीन कॉल्ड एक्वाकोरिन 2, ठीक है। अब होगा क्या बेटा, साइट ऑफ एक्शन क्या है, डीसीटी, व्हाट इज द अल्टीमेट इफेक्ट, इसके दो इफेक्ट होंगे, पहला इफेक्ट क्या होगा, इट विल डिक्रीज डायूरेसिस, इट विल डिक्रीज डायूरेसिस, इसका मतलब क्या है, कैन आई कोरिलेट दिस एज डिक्रीज्ड यूरिन आउटपुट, डिक्रीज्ड यूरिन आउटपुट, ठीक है। दूसरा इफेक्ट क्या है, दूसरा इफेक्ट होगा इंक्रीज्ड ब्लड प्रेशर ड्यू टू वैसो कंस्ट्रिक्शन, समझा, है ना। अब देखो फ्लूइड लेवल को बचाना है, इंक्रीजेस, ये पहला हो गया इंक्रीज डिक्रीज डायरेसिस दैट इज विच इज कोरिलेटेड विद डिक्रीज यूरिन आउटपुट, ठीक है, इंक्रीज ब्लड प्रेशर ड्यू टू वैसो कंस्ट्रिक्शन। अब अगर आप चाहते हो कि ये भी लिखना है तो ये भी आप लिख सकते हो, इट इंक्रीजेस वॉटर रीअब्सॉर्प्शन, इट इंक्रीजेस वॉटर रीअब्सॉर्प्शन, वेरी क्लियर। सो दिस वॉज दी फर्स्ट हॉर्मोन विच इज एसोसिएटेड और विच इज फेसिलिटेटिंग रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वॉटर इन दी डीसीटी, वेरी क्लियर, ओके। सेकेंड हॉर्मोन के पास चलते हैं, सेकेंड हार्मोन स्टेप बाय स्टेप जाएंगे, ठीक है। द सेकेंड हार्मोन इज रेफर्ड टू एज एंजियोटेंसिन 2, ठीक है। अब ये एंजियोटेंसिन 2 इज द एक्टिवेटेड फॉर्म, एक सिस्टम बढ़ने वाले हम लोग, रास सिस्टम, ठीक है। तो ये रास सिस्टम जो है, ये रास सिस्टम में हमको एंजियोटेंसिन 2 आएगा विच इज द एक्टिवेटेड फॉर्म, बट टेक्निकली वेन यू टॉक अबाउट दिस हॉर्मोन इट इज नॉट प्रोड्यूस्ड इन द एक्टिवेटेड फॉर्म, इट इज प्रोड्यूस्ड इन द इनएक्टिवेटेड फॉर्म एज इट इज रिलीज्ड एज इट इज रिलीज्ड एज एंजियोटेंसिनोजेन बाय लिवर, समझा बेटा, है ना। ADH कॉन्ट्रीब्यूस कर रहा है, ADH कॉन्ट्रीब्यूस कर रहा है हाइपोथैलेमस, ठीक है। इट इज रिलीज एज एंजियोटेंसिनोजेन, ठीक है। अब एंजियोटेंसिनोजेन को कन्वर्ट कौन करता है इनटू द एक्टिवेटेड फॉर्म, रेनिन, ये रास सिस्टम है, हम और डिटेल में पढ़ेंगे। एंजियोटेंसिनोजेन को एंजियोटेंसिन 1 में कन्वर्ट करेगा कौन, रेनिन, एंजियोटेंसिन 1 फिर एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट होगा बाय अनदर एंजाइम कॉल्ड एज एस, कूल। सो ये हो गया मेरा एंजियोटेंसिन 2, ठीक है। अब एंजियोटेंसिन 2 के ये आप अभी याद कर लो, फिर अब जब रास सिस्टम पढ़ेंगे तो आपको डिटेल में समझ जाएगा। एंजियोटेंसिन 2 को प्रोड्यूस करवाने के लिए टेक्निकली व्हाट डू यू रिक्वायर, देखो रास सिस्टम का फुल फॉर्म क्या है, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम,
क्लियर। सो अगर एंजियोटेंसिन है, देखो नाम बता रहा है, एंजियोटेंसिन मतलब एंजियो का मतलब ब्लड प्रेशर, ठीक है, टेंसिन का मतलब है टेंशन, राइट। सो ऐसा एक हार्मोन, जैसा ये कर रहा है, ऐसा एक हार्मोन जो जो ब्लड वेसल्स पे टेंशन क्रिएट करेगा, अगर ब्लड वेसल्स पे टेंशन क्रिएट करेगा तो व्हाट विल हैपन बेटा, ब्लड वैस्कुलर कंस्ट्रिक्शन, एंड वैस्कुलर कंस्ट्रिक्शन से क्या होगा, इंक्रीज ब्लड प्रेशर, ठीक है बेटा। सो व्हेन यू टॉक अबाउट दिस स्टिम्यूलस, इसके लिए स्टिम्यूलस क्या होना चाहिए, एंजियोटेंसिन क्या करेगा, ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करेगा, इसका स्टिम्यूलस शुड बी डिक्रीज्ड बीपी। इसका अल्टीमेट इफेक्ट क्या है, अल्टीमेट इफेक्ट क्या है, इंक्रीज ब्लड प्रेशर, इसका स्टिम्यूलस क्या होगा, डिक्रीज्ड बीपी। दिस डिक्रीज्ड बीपी कैन बी कोरिलेटेड, डिक्रीज्ड बीपी कैन बी कोरिलेटेड विद डिक्रीज्ड जीएफआर, ठीक है, एंड दिस डिक्रीज्ड जीएफआर रिजल्ट्स इन, डिक्रीज्ड जीएफआर रिजल्ट्स इन सिक्रीशन ऑफ रेनिन, ठीक है। तो इसका स्टिम्यूलस क्या है, डिक्रीज ब्लड प्रेशर लीडिंग टू डिक्रीज जीएफआर, डिक्रीज जीएफआर लीडिंग टू सिक्रीशन ऑफ रेनिन, एंड रेनिन जैसे आएगा एंजियोटेंसिनोजेन गेट्स कन्वर्टेड टू एंजियोटेंसिन 1, वेरी क्लियर। चलो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पे चलते हैं। अब मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, अगेन एंजियोटेंसिन 2 है, एंजियोटेंसिन 2 एक्टिवेटेड फॉर्म है, रास सिस्टम का फुल फॉर्म क्या है, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम। तो एंजियोटेंसिन का सबसे पहला इफेक्ट होगा टू एक्ट ऑन द एड्रिनल कॉर्टेक्स टू प्रोड्यूस एल्डोस्टेरोन, ठीक है। तो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इट एक्ट्स ऑन, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इट एक्ट्स ऑन दी, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हम लिखेंगे यहां पे, इट एक्ट्स ऑन दी, ओके या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या बेटा यहां पे, दैट इट एक्ट्स ऑन द एड्रिनल कॉर्टेक्स, ये पहला मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, बट ओनली विद रिस्पेक्ट टू ट्यूबुलर, ये देखो रास सिस्टम में पढ़ेंगे, ओनली विद रिस्पेक्ट टू ट्यूबुलर एब्जॉर्प्शन एंड ट्यूबुलर सिक्रीशन, मतलब ये एड्रिनल कॉर्टेक्स तो अलग हो गया ना टेक्निकली, एड्रिनल कॉर्टेक्स इज अ पार्ट अवे फ्रॉम द किडनी, अ पार्ट डिफरेंट स्ट्रक्चर अवे फ्रॉम द किडनी, राइट, बट वी आर ओनली कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन किडनी। तो किडनी में इसका इफेक्ट क्या है, ठीक है, किडनी में एंजियोटेंसिन 2, ये भी एक्स्ट्रा पॉइंट है, एंजियोटेंसिन 2 का साइट ऑफ एक्शन इकलौता ऐसा हार्मोन है जिसका साइट ऑफ एक्शन पीसीटी है, ठीक है, बाकी सब जगह पे आपको डीसीटी और बाकी सब जगह आपको डीसीटी एंड सीटी मिलेगा, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इट इंक्रीजेस इंक्रीजेस द इफेक्ट ऑफ सोडियम हाइड्रोजन एंटीपोटर, सोडियम हाइड्रोजन एंटीपोटर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। जो दूसरा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है विच इज एक्टिंग ऑन एड्रिनल कॉर्टेक्स, वह इसमें नहीं लिखेंगे बेटा, जो रास सिस्टम में लिखेंगे, बिकॉज वो तो इन दैट सिस्टम विल हैव टू टॉक अबाउट एवरीथिंग, here we are only concentrating on these two words, tubular reabsorption and tubular secretion which is taking place in the kidneys, ठीक है। so effect क्या होता है, increases the effect of sodium and hydrogen antipolar, अगर sodium hydrogen antipolar होगा तो ultimately ये भी क्या करेगा, it will cause increased reabsorption of, it causes increased reabsorption of, increased reabsorption of sodium in PCT, very clear। अगर increased reabsorption of sodium होगा तो increased excretion of hydrogen होगा, H plus ions होगा, ठीक है बेटा। तो ये हो गया बेटा दूसरा हार्मोन, is that right? अब बात करते हैं तीसरा हार्मोन, ठीक है। अच्छा एक और एक इफेक्ट हमने लिखा नहीं यहाँ पे, increased reabsorption of sodium लिख लिया, इसकी वजह से दूसरा इफेक्ट क्या होगा, नाम बता रहा है angiotensin, तो दूसरा इफेक्ट क्या होगा, increased। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर हमने बॉडी में सोडियम बहुत ज्यादा है तो ब्लड प्रेशर क्यों इंक्रीज होता है, बोलते हैं ना अगर ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करना है तो डॉक्टर्स जनरली बोलते हैं कि रिड्यूस योर सॉल्ट इनटेक, ऊपर से नमक मत लो, राइट। सो दैट इज ऑल विद रिस्पेक्ट टू द इफेक्ट। चलो आगे बढ़े फिर, नेक्स्ट नेक्स्ट हार्मोन है हमारा थर्ड हार्मोन विच वी विल बी टॉकिंग अबाउट इज एल्डोस्टेरोन,
स्टेप वाइज जाएंगे, ठीक है। एल्डोस्टेरॉन, एल्डोस्टेरॉन इज अ मिनरलोकॉर्टिकॉइड, एल्डोस्टेरॉन इज अ मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स प्रोड्यूस्ड बाय एड्रीनल कॉर्टेक्स, प्रोड्यूस्ड बाय एड्रीनल कॉर्टेक्स। नाउ इसका स्टिम्यूलस क्या होगा, अभी हमने बताया रास, तो स्टिम्यूलस क्या होगा एल्डोस्टेरॉन के लिए, राइट। सो व्हाट इज द स्टिम्यूलस, स्टिम्यूलस इज एंजियोटेंसिन 2। एक बार एंजियोटेंसिन 2 स्टिम्युलेट करेगा एड्रीनल कॉर्टेक्स, एल्डोस्टेरॉन रिलीज होगी, ठीक है। व्हाट इज एल्डोस्टेरॉन डूइंग, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, एल्डोस्टेरॉन का इफेक्ट क्या है, वो पहले लिख लेंगे, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन अपने आप समझ जाएगा, ठीक है। एल्डोस्टेरॉन करेगा क्या, इट इंक्रीजेस वॉटर एंड सॉल्ट रीअब्सॉर्प्शन। तो एल्डोस्टेरॉन मिनरल्स का रीअब्सॉर्प्शन कराएगा, ठीक है। इट इज अ मिनरलो कॉर्टिकॉइड, मिनरलो कॉर्टिकॉइड मिनरलो कॉर्टिकॉइड का मतलब मिनरल्स को ऑब्जॉर्ब करना, ठीक है। कॉर्टिकॉइड मतलब कॉर्टेक्स प्रोड्यूस करना, राइट। सो एल्डोस्टेरॉन का इफेक्ट क्या है, सोडियम का रीअब्सॉर्प्शन। अब ये चीज तो मेरे को पता है कि अगर सोडियम रीअब्सॉर्ब हुआ तो पीछे पीछे कौन आता है, वाटर रीअब्सॉर्ब होगा, राइट। व्हाट इज दिस प्रोसेस कॉल्ड एज फैकल्टेटिव रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर। तो अगर सोडियम अंदर अब्सॉर्ब हो रहा है, डीसीटी में ये चीज हो रही है, राइट। सोडियम अगर अब्सॉर्ब हो रहा है तो उसके साथ कौन आ रहा है, वाटर आता है, ठीक है। तो हाउ इज सोडियम बीन रीअब्सॉर्ब, सोडियम के रीअब्सॉर्प्शन के लिए हमारे पास सोडियम पोटेशियम पंप है थ्रू ऑफ द बॉडी, राइट। तो अगर सोडियम रीअब्सॉर्ब होगा तो कौन एक्सक्रीट होगा, पोटेशियम, राइट। सो व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, व्हाट इज इट डूइंग, इट इंक्रीजेस द इफेक्ट ऑफ, इट इंक्रीजेस और इट स्टिम्युलेट्स, ओके, इफेक्ट ऑफ सोडियम पोटेशियम एंटीपोटर्स, सोडियम पोटेशियम एंटीपोटर मॉलिक्यूल, ठीक है। साइट ऑफ एक्शन क्या है बेटा इसका, डीसीटी एंड सीटी, साइट ऑफ एक्शन क्या है, डीसीटी एंड सीटी। अब इफेक्ट क्या होगा अल्टीमेटली, व्हाट इज एल्डोस्टेरॉन डूइंग, पहला इफेक्ट क्या होगा, इट इंक्रीजेस इंक्रीज्ड सोडियम रीअब्सॉर्प्शन, इट इंक्रीजेस सोडियम रीअब्सॉर्प्शन। अगर सोडियम रीअब्सॉर्प्शन हुआ तो दूसरा कौन होगा, क्या अब्सॉर्ब होगा इसके साथ साथ, इट इज ऑल्सो इंक्रीजिंग वॉटर रीअब्सॉर्प्शन, अब अगर दोनों रीअब्सॉर्ब हो गए तो तीसरा इफेक्ट क्या होगा, इंक्रीज्ड ब्लड वॉल्यूम, सही है ना, सोडियम भी रीअब्सॉर्ब हो रहा है, वॉटर भी रीअब्सॉर्ब हो रहा है पीछे पीछे, तो ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज होगा। अगर ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हुआ तो दूसरा इफेक्ट क्या है, ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हुआ तो इंक्रीज ब्लड प्रेशर, वेरी क्लियर, इंक्रीज ब्लड प्रेशर। देखो कितने सारे हार्मोन इंक्रीज, तीनों हार्मोन इंक्रीज कर रहे हैं ब्लड प्रेशर को। अब ये अगर आप रटोगे यू गेट कंफ्यूज, राइट। स्पेसिफिकली बच्चे इंक्रीज एंड डिक्रीज ब्लड प्रेशर में कंफ्यूज हो जाएंगे, गो स्टेप वाइज, अंडरस्टैंड व्हाट इज द हार्मोन डूइंग, ठीक है, अंडरस्टैंड व्हाट इज द हार्मोन डूइंग, उसके बाद ऑटोमेटिकली आपको एक स्टेप बाय स्टेप समझ के पढ़ोगे तो द टेबल विल बी एब्सोल्युटली इजी, राइट। ये टेबल आपको मे बी कोई दूसरे बुक में ना मिले, राइट। सो इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट हार्मोनल टेबल, ये अगर नहीं आया फिर आपको इस चैप्टर में बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। सो दैट इज व्हाई यू हैव टू जब टाइम लो, आराम से पढ़ो, कोई हाई नहीं है, बट स्टेप बाय स्टेप हर एक वर्ड, ईच एंड एवरी वर्ड रिटन ऑन द बोर्ड और इन योर नोट्स शुड बी अंडरस्टैंडेबल फॉर यू, राइट। सो अगर बुक बंद किया तो वो आंखों के जैसे सामने पिक्चर आना चाहिए, यार ये है ये, इसका इफेक्ट ऐसा है, इसका इफेक्ट ऐसा है, इतना समझा। तो इंक्रीज सोडियम रीअब्सॉर्प्शन विच विल लीड टू इंक्रीज वॉटर रीअब्सॉर्प्शन, दोनों ऑब्जॉर्ब हुए विच विल लीड टू इंक्रीज ब्लड वॉल्यूम, ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हुआ तो इट विल लीड टू इंक्रीज, ठीक। बट एक चीज हम भूल रहे हैं, अगर सोडियम रीअब्सॉर्ब हो रहा है तो कौन एक्सक्रीट होगा बेटा, पोटेशियम।
सो एक और इफेक्ट क्या लिखेंगे हम, इट विल इंक्रीज पोटेशियम एक्सक्रीशन। समझ में आ गया बेटा? ठीक है, तो ये हमारे तीन मेजर हॉर्मोन्स हो गए। अब दो मेजर हॉर्मोन्स करने हैं, लेस नॉट लेस इंपॉर्टेंट बट ज्यादा मटेरियल में ये निकला है। ठीक है, तो इतना आपको समझ गया है, ये बहुत क्लियरली आपके नोट्स में लिखा हुआ है। ठीक है, अब वो हो सकता है कि दे माइट बी व्हाटएवर इज गिवन ऑन दिस पर्टिकुलर बोर्ड यू माइट, और आपके नोट्स में कुछ एरर हो सकते हैं, बट व्हाटएवर इज रिटन ऑन द बोर्ड इज ए परफेक्ट इंफॉर्मेशन। ठीक है बेटा, चलो आगे बढ़े। फिर थर्ड हार्मोन की तरफ चलते हैं। इकलौता ऐसा हार्मोन जो पीसीटी पे काम कर रहा है, ये थोड़ा सा अलग लगेगा आपको, एंजियोटेंसिन 2। ठीक है, चलो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड द सेकंड पर्टिकुलर और थर्ड हो गया फोर्थ पर्टिकुलर हार्मोन। ठीक है, आई एम यूजिंग दिस आल्सो बिकॉज आई वुड रिक्वायर टू स्पेस टू राइट फॉर टू हार्मोन्स। फोर्थ हार्मोन का नाम है ANF या ANP, करेक्ट फुल फॉर्म पी पेप्टाइड एफ फैक्टर। तो इसको हम बोलेंगे एट्रियल नेट्री यूरेटिक फैक्टर। Let's try to understand the etymology of this word. Correct? What is this word trying to tell you? Atrial, मतलब atria से produce होने वाला, atria of the heart से produce होने वाला, natri का मतलब है sodium, correct? Uretic factor, मतलब uretic का मतलब है urination, increased urination, right? So ऐसा hormone जो natrium को urine में भेजे। So a factor which is responsible, a factor produced by the atria which is responsible for passing natrium in the urine. So घूम फिर कर बात देखो, ये क्या कर रहा है, सोडियम का रीअब्सॉर्प्शन करवा रहा है, एक्सक्रीशन ऑफ पोटेशियम करवा रहा है। ये जो हार्मोन है इज एग्जैक्टली एंटागोनिस्टिक टू ANF। सो जनरली इन योर एग्जामिनेशन दे माइट आस्क यू, ठीक है, दे माइट आस्क यू विच ऑफ द फॉलोइंग हैज एंटागोनिस्टिक इफेक्ट। तो पहला क्वेश्चन आपको ये क्वेश्चन आपको समझ जाना चाहिए कि एंटागोनिस्टिक इफेक्ट किसके है, ANF और एल्डोस्टेरोन के। ठीक है, सो ANF एट्रियल नेट्री यूरेटिक फैक्टर कौन प्रोड्यूस कर रहा है बेटा, प्रोड्यूस्ड बाय एट्रियल वॉल्स, प्रोड्यूस्ड बाय एट्रियल वॉल्स ऑफ द हार्ट। ठीक है बेटा, समझी क्यों? अब एट्रियल नेट्री यूरेटिक फैक्टर है, इसका स्टिम्यूलस क्या होगा, अल्टीमेटली स्टिम्यूलस विल बी इंक्रीज्ड ब्लड प्रेशर। ठीक है, अगर ब्लड प्रेशर इंक्रीज हुआ, थ्रू आउट द बॉडी का ब्लड प्रेशर इंक्रीज हुआ, कैन आई से इट विल एक्सर्ट अ प्रेशर ऑन द वॉल्स ऑफ द एट्रिया, एंड एट्रियल वॉल्स हार्ट की एट्रिया के वॉल्स जो है वो थिन है, WALLS वॉल्स, ठीक है, वो थिन है, राइट। सो व्हेन योर बॉडी इज ब्लड प्रेशर कंसिडरेबली इंक्रीजेस, इट एक्सर्ट्स और इट स्ट्रेचेस द वॉल ऑफ एट्रिया। व्हेन इट स्ट्रेचेस द वॉल ऑफ एट्रिया, ओके, स्ट्रेचेस द वॉल ऑफ एट्रिया, एट्रियल नेट्री यूरेटिक फैक्टर, दैट इज द स्टिम्यूलस। सो इंक्रीज बीपी क्या करेगा, इंक्रीज बीपी कॉजिंग स्ट्रेचिंग ऑफ द, इंक्रीज बीपी कॉजिंग स्ट्रेचिंग ऑफ द एट्रियल वॉल्स, ये हो गया मेरा स्टिम्यूलस। परफेक्ट, व्हाट इज इट डूइंग, व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, इट इनहिबिट्स और डिक्रीजेस द इफेक्ट ऑफ सोडियम पोटेशियम एंटीपोटर्स।
एक्टिन बी का इसका एंटीगोनिस्टिक हार्मोन है तो इसका साइट ऑफ एक्शन क्या होगा डीसीटी एंड सीटी डीसीटी एंड सीटी ठीक है इफेक्ट क्या होगा इसी ये जो लिखा है ना आपने एग्जैक्टली इसके सारे के सारे उल्टे सब जो जो इंक्रीज करके लिखा है वो सारे डिक्रीज करके आप ऊपर लिख सकते हो ठीक है बट वी गो बाय स्टेप बाय स्टेप ठीक है नेटली यूरेटिक फैक्टर सो व्हाट इज इट डूइंग लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट इज इट डूइंग इट इज इंक्रीजिंग द इंक्रीज्ड एनए प्लस इंक्रीज एनए प्लस एक्सक्रीशन तो हम इंक्रीज एनए प्लस एक्सक्रीशन नहीं लिखते हम ऐसे लिखते हैं डिक्रीज्ड रीअब्सॉर्प्शन ऑफ डिक्रीज्ड रीअब्सॉर्प्शन ऑफ सोडियम तो क्या होगा दूसरा इफेक्ट डिक्रीज्ड रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वॉटर डिक्रीज्ड रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वॉटर ठीक है डिक्रीज्ड ब्लड वॉल्यूम ठीक है thereby decreased BP ठीक है इसके साथ एक और इफेक्ट क्या है decreased increased reabsorption of increased reabsorption of K plus इतना आपको समझ गया exactly उसका ये हार्मोन का एंटीबायोटिक इफेक्ट है ठीक है एनी पर्टिकुलर क्वेश्चंस विद रिस्पेक्ट टू दिस मच ये हो गया फोर्थ हार्मोन नाउ वी स्टिल हैव टू डू वन मोर हार्मोन दैट इज द फिफ्थ हार्मोन एंड दैट इज अ लिटिल मोर ये हमने ऑलरेडी इश्यूज चैप्टर में पढ़ा हुआ है ठीक है बट अगेन क्विक रिकैप ऑफ व्हाट वी हैव ऑलरेडी डन वी विल बी डूइंग एल्डोस्टेरोन इन डिटेल बट इतना डिटेल में नहीं हम जाएंगे ठीक है अगेन अ लास्ट चैप्टर ऑफ योर सिलेबस और लास्ट चैप्टर ऑफ योर 11th ग्रेड इज केमिकल कंट्रोल केमिकल कंट्रोल में आपको ये पूरा का पूरा हार्मोन का पूरा चार्ट में आपको वापस पढ़ाऊंगा ठीक है बट अगर ये आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है दैट चैप्टर विल बी कंपैरेटिवली इजीियर चलो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस फोर्थ हार्मोन फोर्थ हार्मोन लिखते हैं दैट इज पीटीएच फिफ्थ हार्मोन फोर्थ बोला मैंने सॉरी आई मिस्टेक फिफ्थ हार्मोन इज पैराथार्मोन एब्रीवेटेड एज पीटीएच ऑल्सो कॉल्ड एज कॉलिप्स हार्मोन Also called as Collips hormone, ठीक है? कौन प्रोड्यूस कर रहा है नाम बता रहा है पैराथॉर्मोन है इट इज प्रोड्यूस्ड बाय पैराथायरॉइड ग्लैंड ठीक है पैराथायरॉइड ग्लैंड अब पीटीएच का मेजर फंक्शन इज एसोसिएटेड विद कैल्शियम करेक्ट पीटीएच एंड टीसीटी टीसीटी इज थायरोकैल्सिटोनिन ये दो ऐसे हार्मोन है जो एग्जैक्टली एक दूसरे के अगेंस्ट काम करते हैं राइट एक दूसरे के अगेंस्ट काम करते हैं तो पैराथायराइड हार्मोन का इफेक्ट क्या होगा स्टिम्यूलस क्या होगा एंड पैराथायराइड हार्मोन का मेजर काम क्या ये बता देते हैं ठीक है पैराथायराइड हार्मोन इज एसोसिएटेड विद इंक्रीजिंग दी ब्लड कैल्शियम ये भी हमने बात किया था कि अगर मेरे को ब्लड कैल्शियम इंक्रीज करना है ठीक है ब्लड में कैल्शियम की अमाउंट चाहिए But it should be adequately adjusted, right? अगर ब्लड में what is the role of calcium in your body? हमने biomolecules में ये topic पढ़ा है. What is the role of calcium in your body? It is associated with synapse. It is associated with blood clotting. It is associated in the blood की बात हो रही है. Okay? So majorly ये दो major functions हैं, right? But अगर मेरे को ब्लड में बहुत सारा कैल्शियम अगर हो गया we also did this in circulation. अगर ब्लड में बहुत ज्यादा कैल्शियम हो गया अगर हार्ट मसल्स में बहुत ज्यादा कैल्शियम के आयन्स हो गए दैट विल लीड टू सिस्टोलिक अरेस्ट करेक्ट सिस्टोलिक अरेस्ट या मस्कुलर टेटनी तो अब कंडीशन क्या है बेटा कि अब कंडीशन ये है कि अगर कैल्शियम का लेवल को इंक्रीज करना है राइट इसका अल्टीमेट एम क्या है कि ब्लड
कैल्शियम कम है तो उसको इंक्रीज करो. राइट, सो इफ आई हैव टू इंक्रीज कैल्शियम व्हाट आर द थ्री, देखो आई विल यूज ऑल द पॉसिबल मेथड्स टू इंक्रीज द कैल्शियम. करेक्ट, सो हियर वी आर ओनली कॉन्सेंट्रेटिंग एंड वी आर ओनली फोकसिंग ऑन किडनीज, बट इसके अलग अलग इफेक्ट है. करेक्ट, सो पहला चीज क्या है, अल्टीमेट गोल क्या है, अगेन अल्टीमेट गोल क्या है, इंक्रीजिंग द ब्लड कैल्शियम. तो पहला सोर्स ऑफ कैल्शियम क्या है आपके बोन्स. राइट, सो पैराथायराइड हार्मोन क्या करेगा, फ्रॉम योर बोन्स इट विल स्नैच आउट, इट विल रिमूव द कैल्शियम एंड विल पुट इट इन द डंप इट इन टू योर ब्लड. राइट, सो अल्टीमेटली कैन आई से इट इज डिक्रीजेस ऑस्टियोजेन, इट इज डिक्रीजिंग ऑस्टियोजेनेसिस. राइट, इट इज डिक्रीजिंग द बोन फॉर्मेशन. सो जो कैल्शियम, जो डाइट से आपको कैल्शियम मिल रहा है, दैट शुड गो टू द बोन्स रादर देन सेंडिंग इट टू द बोन्स. इट विल डिक्रीज द वॉल्यूम, मतलब टेक्निकली बोन के पास जाने के अलावा इट विल रिमेन इन द ब्लड, और ऑल्सो एक चीज करेगा, इट विल एक्ट ऑन द बोन सेल्स टू डिक्रीज, बोन सेल्स मरेंगे, इंक्रीजेस द एक्टिविटी ऑफ ऑस्टियोक्लास्ट. ठीक है बेटा, इट इंक्रीजेस द एक्टिविटी ऑफ ऑस्टियोक्लास्ट, और ऑस्टियोक्लास्ट क्या करेगा, इट विल डिस्ट्रॉय द बोन आउट सेल्स, देयर बाय रिलीजिंग द कैल्शियम इन टू द ब्लड. तो पहला इफेक्ट है, बट हम ये यहां पर नहीं लिखेंगे. वाई, बिकॉज वी आर ओनली स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट किडनीज. दूसरा इफेक्ट क्या है, कि क्या मैं ये बोल सकता हूं कि डाइट में से जो भी आप कैल्शियम खा रहे हो, नॉट 100% ऑफ योर कैल्शियम इज अब्सॉर्ब इन टू योर ब्लड स्ट्रीम फ्रॉम योर इंटेस्टाइन. राइट, कुछ तो ऐसी वेस्ट हो जाते होंगे. सो ये वेस्टेज को भी रोकता है. सो दूसरा तरीका कैसा है टू इंक्रीज द ब्लड कैल्शियम लेवल, इंक्रीज अब्सॉर्प्शन इन द इंटेस्टाइनल ल्यूमेन. राइट, फ्रॉम द इंटेस्टाइनल ल्यूमेन, माय मिस्टेक. सो इंटेस्टाइन में से पीटीएच क्या करेगा, कैल्शियम का अब्सॉर्प्शन इंक्रीज कराएगा. वेरी क्लियर, तो अल्टीमेटली बहुत ज्यादा कैल्शियम अब्सॉर्ब होंगे एंड अल्टीमेटली डंप इट इनटू द ब्लड. राइट, तीसरा फंक्शन यहां पे लिखेंगे. ठीक है, थर्ड फंक्शन क्या है, इट एक्ट्स ऑन द सेल्स ऑफ डीसीटी. कूल, सो इट एक्ट्स ऑन द सेल्स ऑफ डीसीटी, देयर बाय इंक्रीजिंग द इफेक्ट ऑफ कैल्शियम चैनल्स. है ना, तो अगर मैं ये कर सकता हूं, कैल्शियम यूरिन से भी वेस्ट हो रहा है, अल्टीमेटली मेरा इसका एम क्या है, ब्लड कैल्शियम को इंक्रीज करना. तो व्हाट विल इट डू, इट विल इंक्रीज द रीअब्सॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम, देयरबाय इंक्रीजिंग द अमाउंट ऑफ कैल्शियम इन द ब्लड. राइट, सो अल्टीमेटली पैराथायराइड हार्मोन का स्टिम्यूलस क्या होगा बेटा, इट विल बी डिक्रीज्ड ब्लड कैल्शियम. Decrease the blood calcium. What is the mechanism of action? It increases the effect of calcium channel proteins. ठीक है, साइड ऑफ एक्शन क्या है, DCT. ठीक है, इफेक्ट क्या होगा, अल्टीमेटली इफेक्ट क्या होगा, इंक्रीज increased reabsorption of calcium. ठीक है, अगर increased reabsorption of calcium होगा तो ultimate effect क्या होगा, ultimate effect is increased blood calcium. Very clearly understood. ठीक है, parathyroid hormone के बारे में हम डिटेल में और भी पढ़ेंगे इन दी नेक्स्ट चैप्टर. नेक्स्ट मतलब हॉर्मोनल प्रोग्राम ये चैप्टर में पढ़ेगा. ठीक है, ओके, सो दैट इज ऑल विद रिस्पेक्ट टू हॉर्मोन्स ऑफ ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन एंड ट्यूबुलर सिक्रीशन. सो वी आर डन विद द टॉपिक ऑफ एक्सक्रीशन कंप्लीटली. राइट, अब हमको नया टॉपिक, ऑल्टीगेदर न्यू टॉपिक चालू करना है, एंड दैट इज ऑस्मोरेगुलेशन. ठीक है, टुमारोज लेक्चर विल बी एन इंपॉर्टेंट क्लास, सो मेक श्योर दैट यू सी द वीडियो अगेन एंड अगेन. Let's come back to the next section of the chapter, and that next section of the chapter is osmoregulation, salt water balance.
ओके ऑस्मोरेगुलेशन चीफ फंक्शन ऑफ द किडनीज टू एसोसिएट और होमियोस्टैटिकली कंट्रोल द अमाउंट ऑफ सॉल्ट एंड वाटर इन योर बॉडी राइट. अभी हमने एडीएच के बारे में बात किया, तो सबसे पहला हम लोग एडीएच के बारे में बात करेंगे. ठीक है, सो व्हाट डू यू मीन बाय द वर्ड ऑस्मोरेगुलेशन? ऑस्मो मतलब ऑस्मोटिक, ऑस्मोसिस, ठीक है, रेगुलेशन, ऑस्मोसिस, ऑस्मोटिक पोटेंशियल बोल सकते हो आप. ठीक है, तो ऑस्मोटिक पोटेंशियल कैसे मेंटेन होगा? बाय मेंटेनेंस ऑफ सॉल्ट एंड वाटर, राइट. सो ऑस्मोरेगुलेशन इज मेंटेनेंस ऑफ सॉल्ट एंड वाटर बैलेंस. ठीक है, तो अब इसमें भी दिस इज कंप्लीटली प्योरली अ हार्मोनल इफेक्ट, राइट. योर किडनी एक ऑटो रेगुलेशन मैकेनिज्म यूज कर रही है, इट इज कंप्लीटली विद रिस्पेक्ट टू दी हार्मोन्स. ठीक है बेटा, तो पहला अपन इफेक्ट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू इफेक्ट ऑफ एडीएच. एडीएच के बारे में बहुत सारी चीजें हमने बात कर ली अभी ये चार्ट में ही. तो एडीएच कब रिलीज होगा बेटा? सो एडीएच का पूरा फॉर्मेट क्लियर है, राइट. सो एडीएच की स्टिमुलस क्या है? ओके, व्हेन डू यू थिंक द इफेक्ट ऑफ एडीएच विल बी एक्टिव? व्हेन द ब्लड लेवल्स ऑफ सोडियम एंड पोटेशियम इज हाई. नॉट पोटेशियम प्रीडोमिनेटली, बट सोडियम इज वेरी हाई. ठीक है, सो इफेक्ट ऑफ एडीएच, एडीएच इफेक्ट करने के लिए आपको क्या चाहिए? देयर शुड बी इंक्रीज ऑस्मोलैरिटी, देयर शुड बी इंक्रीज सॉल्ट वाटर, सॉल्ट कंडीशन इन योर बॉडी, ऑस्मोलैरिटी. दिस इंक्रीज्ड ऑस्मोलैरिटी स्टिम्यूलेट्स, इंक्रीज्ड ऑस्मोलैरिटी स्टिम्यूलेट्स द ऑस्मोरिसेप्टर्स, ऑस्मोरिसेप्टर्स ऑफ हाइपोथैलेमस. ठीक है, अगर हाइपोथैलेमस के ऑस्मोरिसेप्टर्स में ये हो गया है, स्टिमुलेट हो गए, तो व्हाट विल हैपन? सिक्रीशन ऑफ एडीएच बाइंड्स ऑन एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर. व्हाई डू यू राइट हियर एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर? एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर रेफर्स टू सेल के ऊपर बाहर, राइट. तो एडीएच एक पेप्टाइड हार्मोन है, हेंस वी विल टॉक अबाउट दिस इन द लास्ट चैप्टर. बट एक रफ इंफॉर्मेशन ले लो कि एडीएच जो है पेप्टाइड हार्मोन है, पेप्टाइड हार्मोन सरफेस पे काम करता है, याद है इंसुलिन बाइंड्स टू ग्रुप 2 तो ग्रुप 4 को जाता है. इंसुलिन डज नॉट एंटर द सेल, इट इज फैसिलिटेटिंग द एंट्री ऑफ ग्लूकोज. सिमिलरली एडीएच डज नॉट एंटर द सेल, whereas it is only binding to the cell surface pe specialized ADH ke receptors honge, and it is stimulating the physiological activity or biochemical or molecular activity of your cells, of the epithelial cells of the ADH. Perfect. So it is binding on to the binds to the extra cellular receptors. ठीक है, binds to the extracellular receptors of DCT epithelium. Cool. So, जैसे ये bind करेंगे, so what will happen? Synthesis of aquaporin 2. Synthesis of aquaporin 2 in the DCT epithelial cells. In the DCT epithelial cells. Cool. अब जैसे aquaporin 2 produce होगा, release of aquaporin
टू ऑन दी वाया एक्सोसाइटोसिस. मैं ऑन दी सेल सर्फेस लिखने वाला था बट आई थॉट दैट अब वो तो चीजें आती है, लेट्स नॉट अननेसेसरी इंक्रीज दी लेंथ ऑफ द सेंटेंस. नो इरेज कर दिया. रिलीज द बैक ऑफ कोरिन टू वाया एक्सोसाइटोसिस. एक्सोसाइटोसिस ही रिलीज होंगे, बाकी का मैं यहां पर लिख रहा हूं बेटा एक्सोसाइटोसिस. ठीक है, अब एक्सोसाइटोसिस होगा तो व्हाट विल हैपन? एक्वाकोरिन टू स्टिम्यूलेट्स, एक्वाकोरिन टू स्टिम्यूलेट्स द रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वॉटर फ्रॉम द ट्यूब्यूलर ल्यूमेन, फ्रॉम द ट्यूब्यूलर ल्यूमेन टू द पीवीसी. ठीक, अल्टीमेटली क्या होगा डिग्री अगर सो अल्टीमेटली व्हाट विल हैपन? ट्यूब्यूलर ल्यूमेन से पीवीसी में वॉटर रीअब्सॉर्ब होगा एंड ऑस्मोलैरिटी. तो अल्टीमेटली वॉटर रीअब्सॉर्ब होगा तो वॉटर रीअब्सॉर्ब हो रहा है, सॉल्ट एक्सक्रीट हो रहा है. ठीक है, तो ऑटोमेटिकली अब सॉल्ट वॉटर बैलेंस इज रीएडजस्टेड. सो जैसे ही वॉटर रीअब्सॉर्ब होगा तो वॉटर की इफेक्ट है जो भी सॉल्ट है वो तो डाइल्यूट हो गई बॉडी में, है ना. ये आपने नोटिस किया होगा बड़े, देखो कि हम जनरली ये बोलते हैं कि नमक खाने के बाद इम्यूनिटी क्या आ सकती है. ये बॉडी की रिक्वायरमेंट है, ये बॉडी की होम्योस्टैटिक कंट्रोल है, राइट. यू ऑल्सो हैव थर्स्ट सेंटर्स. सो वेन यू टेक एडिक्वेट क्वांटिटी ऑफ सॉल्ट, व्हेन यू कंज्यूम एडिक्वेट क्वांटिटी ऑफ सॉल्ट, तो कैन आई से वो डायरेक्टली आपके ब्लड लेवल ऑफ सोडियम को इन्फ्लुएंस करेगा, राइट. तो ब्लड अचानक से आपने एक चम्मच नमक खा लिया, राइट. सो नमक खा लिया तो अचानक से आपके ब्लड लेवल ऑफ सोडियम इंक्रीज हो गए हैं, तो उसको डाइल्यूट करने के लिए योर बॉडी इज डिमांडिंग वॉटर. दैट इज व्हाई यू ड्रिंक वॉटर, आपको इसीलिए प्यास लगती है, राइट. क्योंकि उसको डाइल्यूट करना पड़ेगा, अगर डाइल्यूट किया देन ओनली इट विल बी एबल टू बी पास्ड आउट इन द यूरिन. कूल, सो कम बैक. तो व्हाट विल हैपन अल्टीमेटली? डिक्रीज्ड ऑस्मोलैरिटी. ठीक है, डिक्रीज्ड ऑस्मोलैरिटी विल गिव अ नेगेटिव फीडबैक. Decreased osmolarity will give a negative feedback to cells of the hypothalamus and ultimately the entire process is stopped. तो osmolarity कम हो गई तो ADH का secretion रुक जाएगा. ADH का secretion रुक गया तो ultimately water का reabsorption रुक जाएगा. Very clearly understood बेटा, that is the effect of ADH. Very clear? ठीक है. So this was with respect to osmoregulation, your पहला segment that is effect of ADH. So here ADH is affecting, ठीक है. ADH exam में question आएगा, NCERT में ये दिया है कि ऐसे कोई hormones है जो quality of urine को affect कर रहे हैं. Is it affecting the quality of urine? Yes, it is affecting the quality of urine. How is it affecting the quality of urine? By decreasing the amount of water in the urine, but increasing the amount of salts in the urine. So what is, how is the quality of the urine? The quality of the urine is extremely concentrated. Correct? That is with respect to the role of ADH. अब हम एक important चीज पढ़ने वाले हैं, उसका सिर्फ introduction अभी आज कर लेते हैं, ठीक है? Introduction कर लेते हैं, and that is something called as counter current mechanism. ठीक है? तो इफ यू रिमेंबर इन दी प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स वी स्पोक अबाउट समथिंग कॉल्ड एज कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स एंड जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स, राइट. कॉर्टिकल नेफ्रॉन का फंक्शन क्या था बेटा? क्वालिटी ऑफ यूरिन के हिसाब से वो डाइल्यूट यूरिन प्रोड्यूस करेगा, डाइल्यूशन ऑफ यूरिन. देयर इज जक्स्टा ग्लोमेरुलर, माय मिस्टेक, जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन क्या प्रोड्यूस करेगा? कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन प्रोड्यूस करेगा. सो ये कैसे समझ में आता है किडनी को कि कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन प्रोड्यूस करना है या डाइल्यूट यूरिन प्रोड्यूस करना है? हाउ इज दिस पर्टिकुलर थिंग मेंटेन्ड, राइट. अब किडनी के एनाटॉमिकल स्ट्रेटजी किडनी में कैसा बना है,
how is this anatomical requirement fulfilled by the kidney, that is what we will be studying in the next segment of the chapter. ठीक है, तो पहले हम बात करेंगे विद रिस्पेक्ट टू डाइल्यूशन ऑफ द यूरिन एंड देन वी विल टॉक अबाउट द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द मोस्ट मोस्ट कंफ्यूजिंग पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर चैप्टर, दैट इज काउंटर करंट मैकेनिज्म. देखो बेटा, काउंटर करंट मैकेनिज्म आप खुद से पढ़ने जाओगे, कोई बुक्स में पढ़ने जाओगे, द लैंग्वेज ऑफ अंड एक्सप्लेनेशन इज वेरी वियर्ड. इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू यू नो अंडरस्टैंड बाय योर ओन सेल्फ, राइट. उसको एक एनालिटिकल थिंकिंग, एनालिटिकल रिक्वायरमेंट होती है. सो वो हम आई विल नॉट बी टचिंग इट टूडे, विल डू इट टुमारो, राइट. सो टुमारोज लेक्चर इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. काउंटर करंट मैकेनिज्म अगर आपका चीज अगर आपको ये चीज समझ जाती है बहुत अच्छे से, सो इट इज वन ऑफ दी यू नो इट इज जस्ट लाइक अ चेरी ऑन द केक. सो आपको ये चैप्टर मतलब आप ये समझते हो कि चैप्टर में ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक है. सो दैट इज विद रिस्पेक्ट टू The next chapter which will be talking about, आज के लिए है बस इतना ही, ठीक है. इफेक्ट ऑफ ADHD खत्म करते हैं, राइट. सो अ क्विक रिकैप ऑफ व्हाट वी डिड, वी स्पोक अबाउट फाइव डिफरेंट हार्मोन, स्टार्टिंग अप विद ADH, उसके बाद एल्डोस्टेरोन, एल्डोस्टेरोन के बाद ANF के बाद PTH. ANF and aldosterone are completely antagonistic in effect. Very clear? Chalo. So, that's all for today. Take care of yourself and enjoy your quarantine holidays. Keep studying. Take care of yourself. God bless you.